ध्यान दीजिए क्या बता रहा है, वायरिंग डायग्राम ऑफ कैसेट टाइप एयर कंडीशनर। और कैसेट टाइप एयर कंडीशनर की एक अलग प्रकार से वायरिंग है जो कि अपलोडेड है, और ये मैं दूसरे प्रकार से बता रहा हूँ, ठीक ना। तो उसमें क्या चेंजिंग किया था हमने, कनेक्टर चेंजिंग किया है। इसमें किसी किसी पाया जाता है, यानी कि एसी की वायरिंग जो होती है कैसेट, इसकी 3 प्रकार से की जाती है। इसमें दूसरा प्रकार बता रहा हूँ और पहला प्रकार ऑलरेडी अपलोड किया है। ओनली फॉर उसमें चेंजिंग क्या होता है, ये कनेक्टर जो होगा ना इसमें होगा, यानी कि इसमें सप्लाई होकर और तब जाती है आउटडोर यूनिट को। और यहाँ भी बात सेम ही, इस वायर से सप्लाई जा रही है और इसी से वापस होकर इसके अंदर हम क्या किए हैं, नीचे लेकर जा रहे हैं आउटडोर के पास। ठीक है, अभी देखिए वायरिंग कैसे करेंगे। ये जो हमारी वायरिंग है डबल फेज की है, फेज 1 फेज 2 और दूसरा आपका है न्यूट्रल और एक बॉडी है, ठीक ना। इसको हम क्या करते हैं, कनेक्टर। ये आपका कनेक्टर है, कनेक्टर में हमने सप्लाई इनपुट किया और यहाँ से ले जाकर सीधा पीसीबी को। पीसीबी क्या जाता है, P1 P2 और न्यूट्रल। बॉडी अर्थ नहीं देना होगा, ठीक है। बॉडी अर्थ कहाँ जाएगा, बॉडी अर्थ कनेक्टेड ऑन कूलिंग कॉइल, यानी कि बॉडी अर्थ जो है कूलिंग कॉइल के पास लगाया जाएगा और एसी की बॉडी में कहीं भी आप लगा सकते हैं। इसका काम क्या होता है, जब बाई चांस कोई फेज सप्लाई कट गया और अगर उसको हम टच करते हैं तो हमें क्या करें, हमारी बॉडी को अर्थ करके हमें सेफ्टी करने का काम करता है। बॉडी अर्थ का ये यूज होता है। ये रहा बॉडी अर्थ का। इसके बाद से करना क्या, आपको सारे के सारे क्लिप पे आते हैं और कनेक्टर पे आते हैं। तो इन्हें कनेक्ट करना होता है, याद क्या रखना होता है, CN1 कनेक्टर नंबर 1 से हम क्या करते हैं, इसको बोलते हैं कनेक्टर नंबर 1। इससे सप्लाई जाती है ट्रांसफार्मर को एसी सप्लाई, और एसी जो है 24 वोल्ट क्या करता है, डीसी सप्लाई आउटपुट करता है, वो आ जाता है फिर वापस पीसीबी के अंदर। पीसीबी में आता है तो इधर के जितने भी सिस्टम है सब किसे चलते हैं, डीसी से। ये आपका डिस्प्ले बोर्ड, इसको सप्लाई जाएगी डीसी सप्लाई। ये आपका स्ट्रिंग मोटर, इसको सप्लाई जाएगी डीसी। दोनों आपके डीसी सप्लाई से चलते हैं। इसके अलावा ये थर्मोस्टेट है, इसमें आपका एसी सप्लाई जाता है। और ये आपका ब्लोअर फैन मोटर, इसमें अंदर से इसका वायरिंग होता है, केवल क्लिप करना आपको, ठीक ना। इन सभी क्लिप अलग अलग होते हैं, कई दूसरे आप क्लिप नहीं कर सकते। तो जहाँ का जो क्लिप है वहीं पे आपका क्लिप होगा। इसी क्लिप बड़ी होती है, इसी क्लिप उससे छोटे छोटे इसी से होता है। और ये आपका 10 वायर या तो 10 वायर के थ्रू होगा या तो 12 वायर के थ्रू होगा। यहाँ पे 10 वायर बनाया, जितना भी होगा आपको क्लिप करना है, ठीक है, ये याद रखना है। इसके बाद क्या करना है आपको, ये वाला क्लिप करना है। इसका क्लिप बड़ा एसी सप्लाई से होता है, इसमें कलर भी होता है और कलर चेंज होता है, उससे कोई खास मतलब नहीं, क्लिप उल्टा नहीं लगा सकते। अब लगेगा तो सीधा ही लगा, ठीक है। तो रेड होता है, ब्लू होता है और आपका येलो होता है। कभी कभी ये कलर होता है, कभी कभी कलर बदल जाता है, तो खास कोई कलर नहीं है, बट ये याद रखिए, ये कलर ऑलरेडी आता है YBR। तो ये आपका हो गया। इसके बाद से इनका दोनों कलर सेम होता है, ब्लैक होता है ये भी और ब्लैक होता है ये भी। ये ह्यूमिडिफायर है, यानी कि नमी विरोधक कहते हैं इसको। क्या कहते हैं, नमी का मतलब होता है विरोधक और ह्यूमिडिफायर का मतलब होता है नमी को जलाने वाला, यानी कि नमी का विरोधक ये होता है, नमी को खत्म करने का काम करता है। और जस्ट वाटर पंप बोतल के बगल में ही लगा होता है। इन दोनों के कनेक्टर होते हैं, इन दोनों को फेस और न्यूट्रल दिया जाता है। तो इस पीसीबी में केवल इसको फेस और न्यूट्रल मिलता है, अंदर से उसका सिस्टम होता है पीसीबी के अंदर। ये डबल पेज जाना, जहाँ डबल पेज जाना वहाँ डबल पेज जाएगा, अंदर से उसका सिस्टम बनाया गया होता है, उसमें आपको छेड़छाड़ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको इनपुट कर देना, ठीक ना। इसको डबल पेज जाता है तो हम अंदर से ही डबल पेज अपना इसको दे देता है, ठीक ना। ट्रांसफार्मर को डबल पेज जाना होगा तो ऑलरेडी अंदर से दे देगा। इन दोनों को फेस में ये खुद ही अपना दे लेता है, ठीक ना। तो बस आपको क्या करना है, क्लिप करना है। तो इसकी वायरिंग आपकी इधर से कंप्लीट आती है। और थर्मोस्टेट का भी आपका क्लिप होता है, इसको लगाया जाता है कूलिंग कॉइल के पास। इसका काम क्या होता है, जो भी हम सेटिंग करते हैं कूलिंग का, वो कूलिंग हो जाने के बाद एयर कंडीशनर को ऑफ कर देने का काम करता है ना। इसके बाद आते हैं वापस अब आउटडोर में, तो इंडोर की वायरिंग। इसके अलावा और उसमें वायरिंग कुछ होती नहीं है। ये जो दोनों सिस्टम है कहाँ पाए जाते हैं, फ्रंट ग्रिल में, है ना, जैसा कि मैंने कल दिखाया था। ये दोनों आपके फ्रंट ग्रिल में पाए जाते हैं। अब आते हैं नीचे, तो हमको वैसे सेम चारों वायर निचले वाला यानी कि आउटडोर में लेकर आना है। आउटडोर में आपको क्या आएगा, P1 P2 न्यूट्रल और बॉडी अर्थ। अब क्या करना है, सबसे पहले याद रखिएगा, एक फेज जो होता है अगर डबल फेज का ये है तो ये इसमें न्यूट्रल नहीं जाएगा, ये याद रखना है, ठीक ना। डबल फेज का सिंगल कैपेसिटर होगा, डबल फेज अगर फेज न्यूट्रल वाला तो डबल कैपेसिटर लगेगा, ठीक ना। दोनों अब उसको वो वाली गाड़ी में वही बना के दिखा दूंगा, जिसमें डबल फेज से ये चलता है। किसी में कंडेंसर होता है डबल फेज से चलेगा, किसी में सिंगल फेज से होता है। सिंगल फेज में मैंने वायरिंग बनाई अभी जस्ट, इसका डबल फेज का भी वायरिंग बनाएंगे, ठीक ना, अलग होता है उसका। तो अगले वाले वायरिंग में अपलोड किया डबल फेज वाला, ठीक ना। चलो यहाँ ध्यान से अब देख लो कैसे होगा। तो सबसे पहले फेज जाता है कॉमन बस, ये कौन सी बैंडिंग है, कॉमन, ठीक ना। और ये वाली आपकी रन है और ये वाली स्टार। इसका जो कलर होगा वो होगा रेड, इसका जो कलर होगा ब्लू,
और ये तो आपका येलो है ही। तो सबसे पहले फेस देते हैं एक हम कॉमन को, इसके बाद से क्या करते हैं न्यूट्रल लाते हैं कैपेसिटर में, जिस सिरे में दूसरी से देते हैं रन को। ये वायरिंग मैंने हर में बता रखा है, विंडो में, स्प्लिट में, कैसेट में, पैकेट में, सब में वायरिंग ये सेम ही होती है। जिसमें हम न्यूट्रल इनपुट करते हैं वहीं से देते हैं रन को, ठीक ना। इसके बाद से सप्लाई बढ़ाकर कैपेसिटर अगले से जाएगी, स्टार्ट टू कलर होगा रेड। तो ये हो जाता है फैन का वायरिंग कंप्लीट। एक एक वायरिंग करेंगे तो होगा फेस कॉमन को न्यूट्रल कैपेसिटर के पहले सिरे में, जिसमें इनपुट करेंगे वहीं से देंगे रन को, और सप्लाई अगले से होकर स्टार्ट को। ये आपका स्पीड कैपेसिटर है, स्पीड फैन कैपेसिटर। इनके दोनों कलर सेम होते हैं, या तो व्हाइट होंगे या तो ब्लैक होंगे, ठीक ना। इसके बाद चलिए आते हैं इसके पर। तो ये डबल फेस से चलने वाला है। सबसे पहला इसको फेस एक डायरेक्ट बिल्कुल आता है, जिसको देते हैं कॉमन, उसका कलर होता है येलो। तो P1 हमने इसको बिल्कुल डायरेक्ट दे दिया, और हमने क्या किया दूसरा फेस इसको लाकर सबसे पहले कैपेसिटर में, इस कैपेसिटर को बोलते हैं फेस कैपेसिटर, ठीक ना। ये क्या होता है फेस कैपेसिटर होता है। तो इसको सबसे पहले हम फेस देते हैं एक सिरे में, और वहीं देंगे इसके भी रन को, और सप्लाई बढ़ाकर स्टार्ट। बस पर देख लेते हैं अगर हम सिंगल कैपेसिटर करेंगे तो कैसे वायरिंग होगी। देखो बना ले, देखिए तो इसका जो कैपेसिटर होता है उसमें थोड़ा सा चेंज हुआ। कैसे होगा, यहाँ पर इधर आपका कैपेसिटर होता है, इसमें 4 हो जाएंगे, इधर 2 हो जाएंगे, और इधर 1 हो जाएगा। न्यूट्रल यहीं पे हम छोड़ देंगे सेम। बस क्या करना है फेस 2 को लेकर आना है इसके एक में, ठीक ना। इसके बाद क्या करेंगे एक फेस लेकर जाएंगे इसके रन वाले को। रन यहाँ है ना, तो कंप्रेसर के रन को देंगे एक फेस, और सप्लाई जो होगी स्टार्ट में यहाँ से जाएगी इस तरीके से, ठीक ना। और क्या होगा एक न्यूट्रल जाएगा आपके इसके रन को, यानी कि न्यूट्रल नहीं है फेस जाएगा, क्योंकि डबल फेस चला रहा है इसको। तो ये फेस या फेस कैपेसिटर है, और यहाँ से क्या होगा एक जाएगा सप्लाई आपको सीधा स्टार्ट को, है ना। तो ये वाली वायरिंग बस इस तरीके से इसका वायरिंग होगा। जब सिंगल कैपेसिटर होगा तब, सिंगल कैपेसिटर और ये डबल फेस से होगा तब। तो ऐसी वायरिंग हुई रहेगी। अगर ये फेस न्यूट्रल वाला है तो इसके पहले जो वायरिंग हमने बनाई थी वो रहेगी, ठीक ना। बस इतना सा अंतर होता है सिंगल कैपेसिटर और डबल कैपेसिटर लगाने का, बाकी वायरिंग बिल्कुल सेम ही होती है। ओके।